हेलो फ्रेंड, आज मैं बनाऊंगी काढ़ा। इससे सर्दी जुकाम खांसी भी सही हो जाता है और ये हमारी इम्यूनिटी को भी बूस्ट करता है। इसके लिए देखिए मैंने इंग्रेडिएंट ले लिया है। 4-5 लौंग ले लिया है, इलायची 2-3 ले लिया है, और ये है जिंजर, अदरक, और शुगर ले लिया, चीनी, और ये गुड़, और ये तुलसी पत्ता है ये, और तेज पत्ता, और ये 1 गिलास मैंने पानी लिया है। ये चाय पत्ती है, अजवाइन और काली मिर्च, इन सबको मैंने कूट लिया है। अदरक को, इलायची को, लौंग, काली मिर्च। उसके बाद में मैं एक बड़ा सा बाउल लूँगी और उसमें मैं 1 गिलास पानी डालूँगी। 1 से 1.5 गिलास पानी आप डाल सकते हैं, और गैस का फ्लेम ऑन कर लेना है। मीडियम अभी रखना है फ्लेम को। और चाय का पत्ती मैं डाल रही हूँ इसमें, ½ स्पून चाय का पत्ती, ½ स्पून अजवाइन, अदरक डालूँगी, उसके बाद लौंग, कूटा हुआ लौंग मैं डाल दूँगी इसमें, और इलायची है, इसको भी मैंने कूट लिया था। ये काली मिर्च, ब्लैक पेपर, इसको भी मैंने पाउडर बना लिया है। और ये है अजवाइन पत्ता, ये ऑप्शनल है, आप नहीं है तो स्किप भी कर सकते हैं इसको। और ये तुलसी पत्ता, आप इसको अच्छे से तोड़ के भी डाल दीजिए, ऐसे भी डाल सकते हैं। तुलसी पत्ता थोड़ा ज़्यादा ही डालिए। उसके बाद तेज पत्ता, इसको भी मैं थोड़ा तोड़ के डाल दूँगी, और इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है एक स्पून की हेल्प से। और गैस का फ्लेम एकदम लो रखना है। ये से 15 से 20 मिनट इसको अच्छे से पकाना है। 15 से 20 मिनट तक इसे अच्छे से मैं कवर कर दूँगी। इसको लो फ्लेम पे ऐसे ही इसको अच्छे से कुक करना है। देखिए अब इसी में बॉयल आ गया है, बीच बीच में चेक करते रहेंगे। बीच में आप इसको चलाते रहिए। इसका पूरा सबका अर्क इसमें आ जाना चाहिए, जो अदरक है, सब कुछ जो भी इंग्रेडिएंट हम लोग इसमें डाले हैं। फिर से कवर कर दीजिए। वीडियो स्किप करके आपको दिखा रही हूँ मैं। इसके बाद लास्ट में गुड़ डालना है, गुड़ या चीनी, शुगर, आप कुछ भी डाल सकते हैं। और इसको अच्छे से मैं मिक्स कर लूँगी। गुड़ डालने से ये और भी हेल्दी होता है, चीनी के कंपेयर में गुड़ अच्छा होता है। देखिए गुड़ हमारा अभी मेल्ट नहीं हुआ है, अभी थोड़ी देर में ये 5 मिनट में मेल्ट हो जाएगा।